हेलो गाइस, आप देख रहे हैं अर्शी खान फूड और आज हम बनाने वाले हैं वाइट ग्रेवी चिकन जो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ तैयार हो जाता है। बहुत ही टेस्टी होता है। हम सबसे पहले इस तरीके का एक पॉट ले लेंगे। उसमें हमें ये डालना है चिकन को हम ज़्यादा खुश्क नहीं करेंगे, वैसे हम धो करके चलने में रखते हैं। हमें इसमें ऐड करना है 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट और 1 ही चम्मच अदरक का पेस्ट, और इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच प्याज का पेस्ट, और नमक डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से, ये देखें। और हमें इसमें ऐड करना है 2 टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर। हम इसमें देसी घी डाल रहे हैं। अगर आपके पास बटर हो तो आप वो डाल सकते हैं, अगर वो नहीं है तो आप कुकिंग ऑयल भी डाल सकते हैं। हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। ये देखें, हमारे चिकन को पकते हुए हो गए हैं 6 मिनट और इसने कितना पानी रिलीज़ किया है। अभी हम इसको पकने देंगे इतना कि ये पानी खुश्क हो जाए अच्छी तरह से। ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ बनता है। हमें इसके लिए चाहिए हैं 4 से 5 हरी मिर्च, जिसको हम लंबा लंबा कट कर लेंगे। ये हम दिखाते हैं आपको थोड़ी देर में। ये देखें, इसको पकते हुए हो गए हैं 6 मिनट और ये बिल्कुल खुश्क हो गया है पानी इसमें, और इस पर किसी किसी चिकन पे ये देखें डॉट्स भी आ गए हैं। अब हमें एक और पॉट ले लेना है। ये देखें, अब हम इसमें डालेंगे कुकिंग ऑयल। कोई सा भी ऑयल आप ले सकते हैं। इसको गर्म होने देंगे अच्छी तरह से। और हमें चाहिए है अमूल की फ्रेश क्रीम। अगर वो नहीं है तो आप दूध से उतरी हुई मलाई भी ले सकते हैं। हमारा तेल अच्छी तरह गर्म हो चुका है। हमारे पास ये हैं 5 से 6 सफ़ेद इलायची, काली मिर्च हैं 10 के करीब। आप ये इसमें डाल दें। जब ये हो जाए तो इसी में हमें ऐड करनी है कटी हुई हरी मिर्च। ये देखें, हमने इसको बीच से कट कर लिया था। और जब ये भुन जाए तो इसका टेस्ट एक अलग ही आएगा। आपको लगेगा ही नहीं कि इसमें हरी मिर्च पड़ी है। हम इसी में डालेंगे ये अपना भुना हुआ चिकन। अगर आपका चिकन उस टाइम ज़्यादा नहीं सीखा था तो आप अभी सेक सकते हैं। ये हमारे पास है 600 से 700 ग्राम अमूल की फ्रेश क्रीम, जिसको हमने ग्राइंडर में घुमा लिया है। हमें इसको भी इसी में ऐड करना है। ये देखें, ऐड करने के बाद हमें इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये देखें, अगर आपने उस टाइम काली मिर्च का पाउडर नहीं डाला था तो आप अब भी ऐड कर सकते हैं। आप नमक चख लें, अगर कम हो तो आप नमक डाल लें इसमें। ये देखें, इसको पकते हुए हो गए हैं 3 मिनट। ये बिल्कुल पक चुका है हमारा चिकन और तैयार है। आप हमारे तरीके से बनाइए, बहुत ही कम चीज़ों के साथ बनाएं और बहुत ही अच्छा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। ये देखें, बहुत ही अच्छा तैयार हुआ है। अल्लाह हाफिज़।